आप चाहते हैं कि हम सिरिंज ना लगाएं जानवर को और हमारे जानवर की खांसी और जुकाम भी खत्म हो जाए, उसके लिए क्या करते हैं? उसके लिए फिर आ जाते हैं जी सिरप। सिरप मैं आपको बता देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल हैदरी गोट एंड डेयरी फार्म। आपकी खिदमत में हाजिर हैं जी एक नई वीडियो लेके। और आज की वीडियो है सर्दियों की मेन बीमारी के अकॉर्डिंग। ये बीमारी ना सिर्फ हमारे बहुत सारे पैसे खा जाती है, बल्कि इस बीमारी में हमारे अक्सर जानवर बीमार होते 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 बाकी बीमारियां उन्हें घेर लेती हैं और उसके बाद हमारे जानवर एक्सपायर हो जाते हैं। तो आज हम बात करेंगे खांसी और जुकाम की। ये दो ऐसी बीमारियां हैं जो सर्दियां शुरू होने के साथ आती हैं और सर्दियां खत्म होने तक हमारे बाड़ों का, हमारे फार्म का सत्यानाश कर देती हैं, या यूं कह लें कि हमारे फार्म की जान नहीं छोड़ती हैं। तो हमने इन बीमारियों से बचना कैसे है, या ये बीमारियां हमारे फार्म पर आ चुकी हैं तो हमने इनका क्या ट्रीटमेंट करना है, इस पर हम आज बात करेंगे। हमारे चैनल का मोटो है जी, हम फार्मर्स को ट्रीटमेंट सिखाएं और सिंपल ट्रीटमेंट सिखाएं। हमारी ट्राई ये होती है कि हम ऐसी मेडिसिन बताएं जो आपको आपके एरिया से अवेलेबल हों। हम ऐसा हरगिज़ नहीं कर रहे हैं कि हम आपको मेडिसिन बता दें, फिर आप हमें कॉल करके पूछें जी ये मेडिसिन कहाँ से मिलेंगी, देन हम आपसे कहें कि हम आपको मेडिसिन भिजवाएंगे, आप हमें पैसे के दे दें। ऐसा बिल्कुल नहीं है, सदका जारिया है। हमारी हर वीडियो में ट्राई होती है कि हम किसी नई बीमारी पे बात करें, उसका ट्रीटमेंट बताएं और उसके सिम्टम्स आपको बताएं, ताकि आप अपने जानवरों का इलाज खुद कर सकें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। खांसी और जुकाम, सर्दियां आ चुकी हैं, पीपीआर की वैक्सीन भी करवा ली है, इसके बावजूद खांसी और जुकाम आ चुका है और ये जान नहीं छोड़ रहा। हम बात करेंगे जी प्रेग्नेंट बकरियां, आपके गबन जानवर, उनका आपने ट्रीटमेंट कैसे करना है। बकरियों के बच्चों में खांसी जुकाम आ चुका है, उनका आपने ट्रीटमेंट कैसे करना है। एंड थर्ड वन, आपके बकरे, चाहे आपने ब्रीडर रखे हुए हैं या कुर्बानी के लिए आप फ्लॉक तैयार कर रहे हैं, या कि आपकी वो बकरियां जो दूध दे रही हैं, उनका आपने कैसे ट्रीटमेंट करना है। ये तीनों क्वालिटीज हम अलग अलग करेंगे, क्योंकि हम अवॉइड करते हैं गबन जानवरों को और बकरी के बच्चों को इंजेक्शन लगाना। तो हम इंजेक्शन सिर्फ एक बताएंगे जिसके साथ आप ट्रीटमेंट कर सकें खांसी और जुकाम का। और अगर जो वो जानवर जिस तरह गबन बकरियां हैं और बकरियों के बच्चे हैं जिन्हें इंजेक्शन नहीं लगाना है, उनके लिए हम बताएंगे सिर्फ 2 सिरप। आपने वो 2 सिरप पिलाने हैं और खांसी और जुकाम से जान छूट जाएगी। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंजेक्शन की, कि ऐसा कौन सा इंजेक्शन है जिसके साथ आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो एक मार्केट में अवेलेबल है जी बहुत ही सस्ता इंजेक्शन, रेज़ोमाइसिन। रेज़ोमाइसिन आप अकॉर्डिंग टू बॉडी वेट लगाएंगे जानवरों को 5 दिन तक। 3 दिन में रिकवर नहीं करेगा, 3 दिन लगा के आपने छोड़ नहीं देना है। रेज़ोमाइसिन लगाएंगे 5 दिन जानवरों को, तो जानवरों का आपके खांसी और जुकाम खत्म हो जाएगा। ये इंजेक्शन मैंने इसलिए बता दिया है कि सस्ता है, इजीली अवेलेबल है और आम फार्मर की अप्रोच में है। इस इंजेक्शन के साथ आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं। दूसरा इंजेक्शन मैं आपको बताने लगा हूं जी टेलोपिन। टेलोपिन इंजेक्शन है, इसके साथ आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं। टेलोपिन आपको लगाना पड़ेगा सिर्फ 3 दिन। 3 दिन आप टेलोपिन लगा लेंगे तो आपके जानवर रिकवर हो जाएंगे। ये इंजेक्शन भी आपने बॉडी वेट के अकॉर्डिंग लगाना है। इसके ऊपर लिखा हुआ है, यानी कि मैं आपको एक रफ आइडिया दे देता हूँ। आपकी जो बड़ी बकरी है उसे 5 ml लगेगा, जो दरमियानी बकरी है उसे 3 ml तक लगेगा। ये आपने 3 दिन लगाना है। और ये इंजेक्शन थोड़ा महंगा शायद आपको मिले, ये प्राइस इसकी लिखी हुई है जी ₹1 कम 1500। तो अगर आप बड़े फार्मर हैं देन आपको वेटरनरी स्टोर वाले में भी थोड़ी कंसेशन कर दें, कुछ परसेंटेज छोड़ देंगे, अदरवाइज आपको ये पूरी कीमत में मिलेगा। तो रेज़ोमाइसिन के साथ आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं। रेज़ोमाइसिन आप ना लगाना चाहें, सपोज आप चाहते हैं कि हम 5 दिन इंजेक्शन नहीं लगाएंगे, हम सिर्फ 3 दिन इंजेक्शन लगाना चाहते हैं, देन आपने ट्रीटमेंट करना है टेलोपिन के साथ। अब हम बात कर लेते हैं कि आप इंजेक्शन लगाना ही नहीं चाहते, आप चाहते हैं कि हम सिरिंज ना लगाएं जानवर को और हमारे जानवर की खांसी और जुकाम भी खत्म हो जाए, उसके लिए क्या करते हैं। उसके लिए फिर आ जाते हैं जी सिरप। सिरप मैं आपको बता देता हूँ, वो सिरप आप पिलाएंगे और उन सिरप्स के साथ जो है आपके जानवर की खांसी और जुकाम खत्म हो जाएगा जी।
तो ये 2 सिरप हैं जी। इसमें मैं आपको बता दूं, अगर आपके जानवर को खुश्क खांसी है, यानी कि आपके जानवर को जुकाम नहीं है, देन आपने जस्ट पल्मोनोल पिलाना है। पल्मोनोल आप, अगर आपके पास बकरियों के बच्चे हैं, उनको आप सिरिंज के साथ पिला दें 3 से 4 ml, और अगर आप इसको गर्म पानी में मिक्स करके पिलाएंगे देन आपको और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर आपके जानवर को साथ में खांसी के बलगम भी है, जुकाम भी है, देन आपने उसके साथ मिक्स कर लेना है सिरोलिन, यानी कि आपने 3 दिन लगातार पल्मोनोल और सिरोलिन ये दोनों सिरप पिला देने हैं। इसके साथ जानवरों का खांसी और जुकाम खत्म हो जाएगा। तीसरी चीज मार्केट में अवेलेबल है जी सलाइन लेक्चरी। सलाइन लेक्चरी आपको बनी बनाई मिलती है, मगर उसका रिजल्ट कोई खातिर खा नहीं आता है। हम एक वीक भी खिला लें तो जानवरों की खांसी खत्म नहीं होती। तो ये 2 चीजें हैं, इंजेक्शन लगाएं या फिर आप ये 2 सिरप इस्तेमाल करें। इनके साथ जानवरों की खांसी और जुकाम बहुत जल्दी रिकवर हो जाते हैं। इसके बाद आपने ध्यान ये करना है कि जब ये बीमारी स्टार्ट हो रही है, यानी कि आपको पता चल चुका है कि हमारे इन जानवरों को खांसी हो रही है। और यहाँ पर मैं एक बात आपको और बता दूं, आपने खांसी हमेशा रात को नोटिस करनी है। दिन में आपको इतना पता नहीं चलेगा, बकरियां या बकरे आपके इतना नहीं खांसेंगे। रात को जब जानवर बैठते हैं देन इनको खांसी ज्यादा आती है। उस वक्त आपने नोटिस करना है कि हमारे किस किस जानवर को खांसी है, और देन अर्लियर मॉर्निंग, उसके बाद जो पहली सुबह आ रही है, आपने उस सुबह से ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देना है। वेट नहीं करना है कि 1-2 दिन देख लेते हैं उसके बाद ट्रीटमेंट करेंगे। और ये सिंपल ट्रीटमेंट रखना है, क्योंकि हमारी ट्राई यही होती है कि हम सिंपल से सिंपल ट्रीटमेंट बताएं, हर फार्मर को समझ आ जाए और हर फार्मर उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट कर सके। तो ये था ट्रीटमेंट और ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव साबित हुई होगी। इस वीडियो के अकॉर्डिंग, यानी कि खांसी और जुकाम के अकॉर्डिंग, कोई भी आपका क्वेश्चन हो आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा कोई और बीमारी है सर्दियों की, आप हमसे पूछ सकते हैं, या आप न्यू फार्मिंग या वैक्सीनेशन किसी भी ईच एंड एवरीथिंग का, वो बड़े जानवरों के अकॉर्डिंग हो बीमारी कोई या छोटे जानवरों के अकॉर्डिंग हो, आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे। व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है 030678399907। इस नंबर पर आप हमें वीडियो भेज लें, वॉइस मैसेजेस कर लें, टेक्स्ट मैसेजेस कर लें। हम जिस तरह ही फ्री होंगे, हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी ये होती है कि हम व्हाट्सएप चेक करें, उसके कमेंट्स का रिप्लाई करें, उसके बाद यूट्यूब, टिकटॉक और फेसबुक, इसके हम कमेंट्स देखें और उन कमेंट्स का रिप्लाई करें। और हम तब तक फार्मर्स के साथ कांटेक्ट में रहते हैं जब तक उनके जानवर बिल्कुल ठीक नहीं हो जाते। और हम अपनी दानिश में जो हमें बेहतर से बेहतर ट्रीटमेंट पता होता है, हम वो बताते हैं ताकि जल्द से जल्द जानवर ठीक हो सकें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी भी इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक अपना और अपने जानवरों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।